सर्दी के दिनों में खट्टी या ठंडी चीज़ों को खाने से गले में खराश या फिर गला खराब होने जैसी समस्या आम बात है। इससे बचने के लिए घरेलू उपाय आपकी मदद कर सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर दिनेश शाक्या। आप देख रहे हैं नमो योगा यूट्यूब चैनल और नमो योगा यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आइए जानते हैं कौन से वो 5 उपाय हैं जो गले की खराश से आपको निजात दिलाते हैं। नंबर 1, गले को आराम देने का सबसे सही समय होता है रात का वक्त। रात को सोते समय दूध में आधी मात्रा में पानी मिलाकर पिएं। इससे गले की खराश कम होगी। साथ ही गर्म हल्दी वाला दूध भी बहुत फायदेमंद होगा। नंबर 2, 1 कप पानी में 4 से 5 काली मिर्च एवं तुलसी की 5 पत्तियों को उबालकर काढ़ा बना लें और इस काढ़े को पिए। यह रात को सोते समय पीने पर बहुत लाभ होता है। इसके अलावा भोजन में आप साधारण चीज़ें खाएं तो बेहतर होगा। नंबर 3, गले में खराश होने पर गुनगुना पानी पिए। गुनगुने पानी से बहुत आराम मिलता है। अगर इसमें आप सिरका डालकर गरारे करने से गले की खराश भी दूर होगी तो आप इसमें सिरका भी डाल सकते हैं और इससे गले का संक्रमण भी ठीक हो जाएगा। इसके अलावा गुनगुने पानी में नमक डालकर गरारा करना एक बहुत अच्छा उपचार है। नंबर 4, पालक के पत्तों को पीसकर इसकी पुट्टी बनाकर गले में बांध लें और 15 से 20 मिनट तक इसे बांधे रखने के बाद खोल दें। इसके अलावा धनिया के दानों को पीसकर उनका पाउडर बनाएं और उसमें गुलाब जल मिलाकर गले पर लगाएं। इससे भी बहुत आराम होता है। नंबर 5, गले की खराश के लिए काली मिर्च को पीसकर घी या बतासे के साथ चाटने से भी लाभ होता है। साथ ही काली मिर्च को 2 बादाम के साथ पीसकर सेवन करने से गले के रोग दूर हो जाते हैं। तो गले की खराश या फिर अन्य समस्या होने पर मांसाहार, रूखा भोजन, सुपारी, खटाई, मछली, उड़द, इन चीज़ों से परहेज ही रखें ताकि गला जल्दी ठीक हो सके। धन्यवाद।